कल के पाइप लपा हुआ नहीं है। हाँ जी पूरे यार भौरे हाथ नहीं आराम से चलो बॉस, छीटा पड़ रहा। इधर आ जाओ, नीचे करो, लाइवा काहे छोड़ रहा है रे? काल भैरव मंदिर में हम लोग के साथ लाइन लगे हुए हैं। हम लोग बाबा भैरवनाथ का भी कुछ ही पल में दर्शन करेंगे। रंग बदल दिया।